दोस्तों, कैसे हैं आप सब। सिक्के मेडिसिन इन्फॉर्मेशन चैनल में दोस्तों आपको स्वागत है। दोस्तों मैं आज आपको सिनारेस्ट एलपी टैबलेट के बारे में बताने जा रहा हूं। दोस्तों सिनारेस्ट एलपी टैबलेट दोस्तों देखिए दोस्तों, ये सेंटूर फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का है। दोस्तों सिनारेस्ट एलपी टैबलेट को खाने से क्या फ़ायदा होगा, क्या बेनिफिट होगा, उसी के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों आइए देखते हैं उसका कंपोजिशन क्या है। दोस्तों सिनारेस्ट एलपी टैबलेट का कंपोजिशन दोस्तों क्या है। दोस्तों सिनारेस्ट एलपी टैबलेट का कंपोजिशन देखिए दोस्तों, लिबोसेट्रिज हाइड्रोक्लोराइड IP 2.5 mg, फिनोल्फेरामाइन हाइड्रोक्लोराइड IP 10 mg है दोस्तों। पैरासीटामोल दोस्तों IP दोस्तों इसमें 500 mg है दोस्तों। ये था सिनारेस्ट एलपी टैबलेट का कंपोजिशन है दोस्तों सिनारेस्ट एलपी टैबलेट किस कंडीशन में यूज किया जाता है दोस्तों, उसके बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों ये टैबलेट एडल्ट के लिए है दोस्तों, पीडियाट्रिक के लिए नहीं है, मतलब बड़े लोग के लिए, छोटे बच्चे के लिए नहीं है दोस्तों ये टैबलेट आप कैसे यूज करेंगे दोस्तों, किस कंडीशन में यूज किया जाता है दोस्तों, उसी के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा सर्दी हो गया है, नाक से पानी आ रहा है, बहुत ज़्यादा छींक हो रहा है, आपको बहुत ज़्यादा तेज़ बुखार है, आपको खांसी हो रहा है सर्दी की वजह से, नाक से पानी आ रहा है, आँखों से पानी बह रहा है, आपको बहुत ज़्यादा कफ जम गया है, सीने के अंदर कफ जम गया है, सर्दी की वजह से आप ठीक से सांस नहीं ले पाते, सांस लेने में दिक्कत होती है, आपको बहुत ज़्यादा नाजल कंजक्शन हो रहा है, नाक बंद होता जा रहा है, आपको बहुत ड्राई कफ हो रहा है दोस्तों, सर्दी की वजह से आपको बहुत ज़्यादा बुखार हो गया है। बुखार के कंडीशन में भी सिनारेस्ट एलपी टैबलेट यूज कर सकते हैं। उसमें पैरासीटामोल 500 mg है दोस्तों। आपकी बॉडी में पेन हो रहा है, सिर दर्द कर रहा है, सिर पेन हो रहा है, इस कंडीशन में भी सिनारेस्ट एलपी टैबलेट यूज कर सकते हैं दोस्तों। ये खास करके बहुत ज़्यादा आपको सर्दी हो गया है, नाक से पानी आ रहा है, आँख से पानी आ रहा है, इस कंडीशन में ये यूज किया जाता है दोस्तों। आपको सर्दी के कंडीशन में, सर्दी की वजह से आप खांसी हो रहा है, इस कंडीशन में यूज किएंगे तो अच्छा रहेगा दोस्तों ये एक्सट्रीम में 10 टैबलेट आता है। देखिए दोस्तों एक्सट्रीम में 10 टैबलेट आता है दोस्तों। उसका यूजेस कैसे है दोस्तों, आपको बहुत ज़्यादा सर्दी हो गया है तो आप ये टैबलेट दिन में 2 बार यूज कर सकते हो दोस्तों। सुबह और शाम को खाना खाने के बाद दोस्तों ये टैबलेट यूज करना है दोस्तों, खाना खाने के बाद यूज करना है दोस्तों। ज़रूरत पड़ने पर आप 3 बार भी यूज कर सकते हैं, सुबह, दोपहर और शाम को। लेकिन दोस्तों दिन में 2 बार यूज करेंगे तो अच्छा रहेगा दोस्तों। ज़रूरत पड़ने पर आपको बहुत ज़्यादा बुखार है या बहुत ज़्यादा सर्दी हो गया, नाक से पानी आ रहा है, 3 बार यूज कर सकते हैं, सुबह, दोपहर और शाम को। खाना खाने के बाद यूज करना है दोस्तों, याद रखना है, खाना खाने के बाद ये टैबलेट यूज करना है दोस्तों मैंने तो बता दिया। ये टैबलेट एक्सट्रीम में 10 टैबलेट आता है, उसका यूजेस बता दिया और उसका बेनिफिट भी बता दिया दोस्तों ये 10 टैबलेट को कितना रुपया पड़ता है उसी के बारे में मैंने नहीं बताया, अभी बता देता हूँ दोस्तों। देखिए दोस्तों 10 टैबलेट को 115 रुपया पड़ता है दोस्तों ये टैबलेट आपको किसी भी मेडिकल शॉप पर मिल जाएगा दोस्तों, किसी भी मेडिकल शॉप पर या फार्मासिस्ट के दुकान पर मिल जाएगा दोस्तों ला के यूज कीजिए और उसका बेनिफिट लीजिए दोस्तों यूज करने के बाद। दोस्तों ये था सिनारेस्ट टैबलेट के बारे में जानकारी दोस्तों।